तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। वेलकम बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियो। तो जैसे कि आपको पता है मैं फ्री फायर वीडियो बनाता हूँ न्यू गेम मैं इसकी वीडियो बनाऊँगा, ठीक है। तो मेरे पास स्कूटी है, मुझे स्कूटी से ही जाना पड़ेगा क्योंकि मेरे पे भी इसमें पैसे नहीं है। मेरे पैसे मिल गए ये वाला। अभी हम न्यू बाइक खरीदने वाले हैं, गैराज में जाएंगे। इसमें आप लोग देख सकते हैं कि बाइक में यहाँ तक बाइक भी इसमें बाइक देख सकते हैं कितनी डेंजरस और खतरनाक। फ्री राइड इस्तेमाल करेंगे, 30% ऑफ मिल रहा है। अभी मेरा ना इतना टास्क है, इसमें सेटिंग्स कर लूँ मैं तो सेंसिटिव डिस्टेंस में जो है ना इन दोनों को मिल कर देंगे। अब सही है गाइस। अभी सेंस से सही हो चुकी है। इसमें अनलिमिटेड सफ़र है। तो अभी हम मिलेंगे अपनी अगली